हाय गाइस, स्वागत है अपना एसएन बाइक पेन यूट्यूब चैनल में आप सभी का। ये सुपर स्प्लेंडर गाड़ी, इसका जो है बोल्डर से ख़राब है। और ख़राब है या नहीं कैसे चेक करें, तो अब ऐसे चेक कर सकते हैं कि जब ये गाड़ी चलती है तो आवाज़ आना स्टार्ट हो जाता है। यहाँ से आवाज़ आता है गट गट का। ठीक है, तो इसी के अंदर बोल्डर सर लगी हुई होती है। और जब गटर में गिरता है तो टक टक का आवाज़ आता है। ऐसा आवाज़ तो लूज होने में भी आ जाता है, बट अगर लूज है तो आप टाइट कर सकते हैं। अगर लूज नहीं है तो टाइट करोगे तो जैसे कि ये हैंडल है, ये जाम चलेगा। ठीक है दोस्तों, ये फ्री नहीं चलेगा, एकदम जाम हो जाएगा। तो ऐसे में बोल्डर सर जो है इसका चेंज करना चाहिए। तो मेरे पास यही प्रॉब्लम है कि आवाज़ भी आता है और थोड़ा सा एडजस्ट करता हूँ तो टाइट भी हो जाता है। तो अब बोल्डर सर खोल के देखते हैं ख़राब है या सही है। ठीक है दोस्तों, अब बोल्डर सर खोलने के लिए आगे का व्हील खोलना ज़रूरी है। ये शॉक अब्सॉर्बर भी खोलना है और साथों साथ शॉक अब्सॉर्बर का जो ऑयल है वो भी चेंज करना है, क्योंकि गाड़ी जो है देख सकते हैं कितना चला हुआ है। 19,000 किलोमीटर चल गया है, फिर का जो है शॉक अब्सॉर्बर का ऑयल चेंज नहीं हुआ है। तो हमें शॉक अब्सॉर्बर का ऑयल भी चेंज करना चाहिए। तो कम से कम 14 या 15,000 में इसका शॉक अब्सॉर्बर का जो ऑयल है वो चेंज करना ज़रूरी होता है। लेकिन इस गाड़ी में ज़्यादा चली है तो शॉक अब्सॉर्बर ऑयल भी चेंज कर देंगे हमें। ठीक है दोस्तों, तो देर ना करते हैं, फटाफट से खोलते हैं कि बोल्डर सर ख़राब है या सही है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि अगर लूज़ करोगे तो साउंड आ जाएगा, जो कि अच्छी बात नहीं है। और जो टाइट करोगे तो एक्सीडेंट का खतरा है, जो कि गाड़ी की मोड़ने टाइम जो है जिधर को मोड़ेगा तो उधर ही गाड़ी खींचती है। तो इसमें से ये एक्सीडेंट का खतरा का चांस बढ़ जाता है। इसलिए इसमें कंजूसी ना करते हुए बोल्डर सर जरूर चेंज कर देना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो जैसे कि हमने अब बोल्डर सर चेंज करने के लिए ये बोल्ट जो है सारे के सारे लूज कर दिए हैं। अब खोल के बाहर करना है। तो भाई खोलने में एक चीज़ नोटिस किया है कि ये जो टी रॉड है, ये 140, इसका जो है ये थ्रेड जो है ये जैसे देख पा रहे हैं थ्रेड इसका खराब हो चुका है। ठीक है, 2-4 थ्रेड सही है, बाकी जो है इसका जो थ्रेड बोलते हैं या चूड़ी जो बोलते हैं नट में जो टाइट होता है वो खराब हो चुका है, इसलिए हमें चेंज करना है। ठीक है दोस्तों, देखिए इसमें देख पा रहे होंगे कितना अच्छा है। सेम इन दोनों में देख सकते हैं कि इसका थ्रेड जो है वो खराब हो चुका है और इसका सही है। ठीक है दोस्तों, इसलिए हमें ये चेंज करना है। और साथ में इसका बोल्स जो है वो बोल्स भी खराब है, तो बोल्स भी चेंज करेंगे। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, जैसे कि ये टी रॉड जो है हमने बदल चुका है, इसलिए ये देख पा रहे सुपर स्प्लेंडर का ये जो क्लैम होता है एक, और ये हमने डाला है ग्लैमर FI का, इसलिए इसमें क्लैम नहीं होता है। ठीक है दोस्तों, अब इसको फिट करना है, जो कि इसका बोल्स ख़राब हो चुका था बिल्कुल, इसलिए हमने नया बोल्स लगाना है इसमें। तो मैं ग्रीसिंग करके अब नया बोल्स डाल के फाइनली फिट कर देना है। ठीक है दोस्तों, अब सही से ग्रीस लगा के नीचे से भी ग्रीस लगा देना है। ठीक है, जैसे ये ग्रीस लगा दिया है हमने पहले ही। फाइनली ये टी रॉड को अंदर लगा देना है। इसके बाद जो ये बोल्स लगा देना है। ठीक है, तो उसके बाद ये इस वाले कोन को डाल देना है। फाइनली ये नट है, बड़ी वाली नट, चेक नट, इसे लगा देना है। फिर नॉर्मल हाथों से टाइट करना है, चला के देखना है तो एकदम फ्री है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद हमें हेडलाइट फिट करना है। तो ये
जो वाइजर का केकड़ा है इसमें 2 रबर होना चाहिए। और फाइनली इस तरह उठा के फिट करना है। ठीक है दोस्तों, सही से बैठ गया है अब। ठीक है, उसके बाद एक वाशर लगाने के बाद ये चेक नट फाइनली लगा देना है, जैसे हम लगा रहे हैं। ये लग गया। अभी हमें इसको ये नॉर्मल हाथों से टाइट करना है, फुल टाइट नहीं करना है, क्योंकि शॉकअप सर अभी लगा नहीं है। शॉकअप लगाने के बाद फुल टाइट करेंगे। ठीक है दोस्तों, शॉकअप सर का ऑयल चेंज करना है। तो इसमें शॉकअप ऑयल जो है 175 ml आता है इसमें, लेकिन हम इसमें जो है खाली ऑयल चेंज कर रहे हैं, इसलिए थोड़ा सा बचा लेंगे 10 ml। ठीक है दोस्तों, अभी 160 या 65 ऐसे डालेंगे, 175 नहीं डालना है, थोड़ा सा बचा लेते हैं। ठीक है दोस्तों, अब चाहे तो 175 ml ही डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसमें ऑयल चेंज किए हैं तो अंदर थोड़ा सा ऑयल रह जाने के कारण थोड़ा सा कम डालो तो वही अच्छा है। ऑयल डालने के बाद थोड़ा ऐसे करके चलाना चाहिए, क्योंकि चलाने में इसका अंदर जो यार रहता है वो यार निकल जाता है, फिर सही से वर्क करेगा शॉकअप सर। इसके अंदर झांक के देखना है, जब तक इसका यार निकलता है तब तक इसको चलाना है। जब यार निकलना बंद हो जाता है तब हमें स्प्रिंग वगैरह सब फिट करना है। ठीक है, तो अभी इसका जो यार पूरा निकल चुका है, इसलिए हमें स्प्रिंग को लगाना है। दोस्तों, अभी स्प्रिंग लगाने के लिए देखना चाहिए कि गैप, इधर जो गैप है ये बड़ा है, इधर जो गैप छोटा है, तो ये छोटा वाला गैप ऊपर ही रखना है। ठीक है दोस्तों, जो बड़ा गैप है स्प्रिंग का वो अंदर सेट के, यानी कि नीचे सेट करके रखना है। फिर उसके बाद जो है इस तरह के वाशर होंगे, ठीक है दोस्तों, ये क्योंकि इस वाशर को लगा देना है। इसके बाद ये जो पाइप है लोहे का वो लगा के ऊपर खींचते ये नट जो है 27 mm का, ये नट को टाइट कर देना है। ठीक है, जब ये नट टाइट हो जाए तो फिर दबा के देखना है ये सही काम कर रहा है या नहीं। तो ये कि ये काम सही कर रहा है। ठीक है दोस्तों, अब ऐसे ही दूसरे वाले शॉकअप सर को सेम ऐसे ही फिट कर देना है। तो फिट कर लेते हैं। ये दोस्तों, ये इसका बोल्ट निकलना है, इधर लगाना है। दोस्तों, ये नट जो है शॉकर का पूरा टाइट नहीं है, इसलिए हम यहाँ लगा के टाइट करेंगे। ये 27 नंबर वाले नट जो है इधर लगा के टाइट करना है।
इसको टाइट करना है, ठीक है इसको। जैसे ये टाइट हो चुका है, दूसरे वाले को भी ऐसे टाइट करना है। ये 12 नंबर वाली बोल्ट से जाम करके सोकर का नट टाइट करना है, ठीक है। जैसे ये टाइट हो चुका है, लूज करके जो है फिर फिट करना है उसी तरह। दोस्तों अब जैसे खोले थे ऐसे सारे बोल्ट को टाइट कर देना है। जिसके ऊपर में 12 नंबर का बोल्ट है तो वैसे टाइट कर देना है। इस तरह का बोल्ट होंगे 12 नंबर का, इसको ऊपर में लगा देना है। फाइनली जैसे खोले थे ऐसे ही फटाफट फिट कर लेते हैं, फिर चला के देखते हैं इसमें साउंड आ रहा है या नहीं, ठीक है दोस्तों। ये बोल्ट सब तो लग चुका है, बोल्ट लगा दिया हमने, ऑयल भी चेंज कर दिया, फिट करके चला के देखते हैं। अब इसको फाइनली फिट कर देना है, जो कि ये मीटर गियर जो है निकल चुका था खोलने के टाइम पे, लगा देते हैं ऐसे ही। जो इस तरह का, ठीक है दोस्तों। फाइनली ये फिट हो चुका है, अब देखते हैं चला के इसमें साउंड आ रहा है या नहीं, ठीक है दोस्तों। अब चला के साउंड है या नहीं, साउंड तो नहीं है ऐसा लग रहा है। ये कट्टा रोड में जाके देखते हैं। ठीक है दोस्तों, ये एकदम ब्रेक मार रहे हैं, इतना ये गटर में डाल के भी साउंड नहीं है, ठीक है दोस्तों। वीडियो में थोड़ी सी भी जानकारी मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें बाइक से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए।